40 लाख देखा कभी? कुत्ते भिखारी देखा? देखिए दोस्तों, कैसे इस अकेले ट्रक सरदार ने सभी पुलिस वालों की पेंट गीली कर दी। जी हाँ दोस्तों, पूरी हेलो हकीकत भाई, ये जानकर आप ट्रक हैरान हो ड्राइवर है जाएंगे। और ये दरअसल जब पुलिस यह है। सरदार पुलिस अपना वाले ट्रक से पंजाब से रिश्वत बिहार मांग लेकर रहे जा थे। रहा था, तो रास्ते में पुलिस वाले ट्रक को रोक लेते हैं और सरदार से 2000 रुपए की रिश्वत मांगते हैं, लेकिन सरदार ने पैसे देने से साफ मना कर दिया। तो ये हरामखोर पुलिस वाले ट्रक में डंडे मार मार के सरदार का नुकसान कर देते हैं। तभी गुस्से में आकर सरदार अपनी तलवार निकाल लेते हैं और कहते हैं कि मैंने ट्रक 40 लाख का लिया है और तुम रिश्वत के भिखारी, तुम्हारी औकात भी नहीं है इसे टच करने की। तभी सरदार ने भी पुलिस वाले की गाड़ी का शीशा तोड़ दिया। दोस्तों, सरदार ने सही किया तो वीडियो को लाइक करके कमेंट में राइट लिख दो।